दोस्तों, स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल विकास यादव क्लासेज में। तो आइए हम इस वीडियो में स्पीडी रेलवे समान अध्ययन पढ़ेंगे, जिसमें सेट नंबर 16 को देखेंगे। रिक्टर स्केल पर भूकंप की तीव्रता मापी जाती है। भारतीय नौसेना में शामिल प्रथम नाभिकीय पनडुब्बी INS चक्र है। टोर्नेडो का संबंध चक्रवात से है। धान के लिए 150 सेंटीमीटर वर्षा की आवश्यकता होती है। टिहरी बांध भागीरथी नदी पर उत्तराखंड में है। सिंधु नदी का उद्गम स्थल मानसरोवर झील है। 1916 में अखिल भारतीय होम रूल की स्थापना एनी बेसेंट ने की थी। ताजमहल का वास्तुकार उस्ताद अहमद लाहौरी था। सेकेंडी लोलक का आवर्तकाल 2 सेकंड होता है। 73वां संविधान संशोधन तथा अनुच्छेद 243 पंचायती राज से संबंधित है। सलारगंज संग्रहालय हैदराबाद में स्थित है। सनी डच के लेखक सुनील गावस्कर हैं। पौधे में जल परिवहन जाइलम के माध्यम से होता है। महालवाड़ी व्यवस्था का प्रस्ताव सर्वप्रथम H. मैकेंजी द्वारा 1819 में लाया गया था। विशिष्ट ऊष्मा का मात्रक जूल प्रति किग्रा केल्विन होता है। महाभारत का मौलिक नाम जय संहिता है। ऐसे ही वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद दोस्तों।